بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ وکفا باللہ وکیلا ہمارا آج کا ٹاپک جو کہ کنٹینیو ہے پچھلے ٹاپک کے ساتھ ایکو فیزیولوجیکل یہ ریسپانسز تھا جی ورڈنگ کیا تھی سلیبس میں ایکو فیزیولوجیکل ریسپانسز जी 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 सर इको फिजियोलॉजिकल रेस्पॉन्सेस और ये विद रेफरेंस टू लाइट और टेम्परेचर क्योंकि लाइट टेम्परेचर दोनों साथ साथ ही चलते हैं इसलिए लाइट और टेम्परेचर के रेफरेंस जैसा कि मैंने अभी पॉइंट उठाया जिक्र किया कि असल में हम इन चीजों को ہم بہت ساری چیزیں اس کے ریفرنس سے آلریڈی پڑھ چکے ہوئے ابھی جب میں آپ کو یاد کراؤں گا تو آپ نوٹ کریں گے کہ یہ چیزیں ویل نون ہیں آپ کے لیے جی میں لفظ لکھ رہا ہوں جو کہ ہمارے ہیڈنگ بھی ہے ہمارے ہیڈنگ ہے جی فوٹو سنتھسس اور فوٹو سنتھسس کو آپ نے فل چیپٹر کی شکل میں پڑھا آپ اس بات سے واقف ہیں کہ کوئی بھی پلانٹ سروائیو نہیں کر سکتا ہے اگر اس کو لائٹ نہ مل رہی ہے لائٹ ہوگی تو فوٹوسنتھسس ہوگی کچھ جاندار یہ پوائنٹ آپ کی اس پہ بک میں تو نہیں تھا یا جو ڈسکس کیا گیا اس میں نہیں ڈسکس ہوا یاد رکھیے کچھ جاندار ایون ہیٹ کو بھی ابزارو کر کے اس کی انرجی کو یوز کر سکتے ہیں بلو الجی میں پراپرٹی موجود ہے فوٹوسنتھسس کو ہم نے بہت ڈیٹیل سے اسٹڈی کر لیا ہوگا اب اس بات سے واقف ہیں کہ پلانٹ کی بیسک ریکوائرمنٹ سے ایک ریکوائرمنٹ لائٹ ہے اور یاد رکھیے کہ بظاہر ہم ٹیمپریچر کو کاؤنٹ نہیں کرتے لیکن اب اس بات سے واقف ہیں شیور کہ اگر ٹیمپریچر پراپر نہ ہو سردی کا موسم ہو زیرو ڈگری سیلسیس ٹیمپریچر ہو بلکہ بہت سے پودے ایسے ہیں جو فائیو ڈگری سی سے آن ورڈ نیچے پانچ ڈگری سی سے جب ٹیمپریچر نیچے آتا ہے تو میجارٹی پلانٹس انیکٹیو ہو جاتی ہے بالکل انیکٹیو ہو جاتی ہے صرف کچھ پودے ایسے ہیں جو اس ٹیمپریچر پہ بھی ورک کر سکتے ہیں اور وہ صرف ٹھنڈے علاقوں میں تھائی ٹھنڈے علاقوں میں رہنے والے پودے ہو سکتے ہیں اب چونکہ فوٹوسنتھسس اور ریسپریشن کا روشنی اور دن کے ساتھ بہت جو قریبی تعلق ہے وہ بہت ڈیٹیل سے ڈسکس ہو چکا ہوں تو اس لیے میں اس کو یہاں پہ اب فردر ایکسپلین نہیں کروں گا فوٹوسنتھسس میں کیا کچھ ہو رہا ہے اینڈ پہ جو چیزیں پیدا ہو رہی ہیں ہمارے ان کا تعلق پلانٹ کی لائف کے ساتھ ہے ان کی لائف پاسبل ہی نہیں ہے اگر فوٹوسنتھسس نہ ہو رہی ہے اور اس کے لیے لائٹ چونکہ لائٹ اور ٹیمپریچر میں دونوں کا اکٹھا ذکر اس لحاظ سے کر دیا کہ جیسے کہ ابھی بات ہوئی ہے کہ لو ٹیمپریچر ہو تب بھی اگر ویری ہائی ٹیمپریچر ہو رہا ہے تو تب بھی لائٹ کے ہوتے ہوئے ہائی ٹیمپریچر ہوتا ہے زیادہ ہائی تو اس کو بھی پودے فوٹوسنتھسس کرنا بند کر دیتے ہیں یہ اس لحاظ سے اور یہ ہمارا ایک ٹاپک فوٹوسنتھسس کے رہنے سے دس از کمپلیٹ یہ ایک ہیڈنگ میں نے ڈسکس کیا ہے یہ بھی اور اس کی میں نے ریزن بتا دی ہے کہ اس کے میں زیادہ ڈیٹیل میں اس لیے جا رہا ہے کہ چونکہ ہم اس کو آلریڈی ہر لحاظ سے پڑھ چکے ہیں یہ آپ خود اس میں کوئی مشکل جو آپ کی بکس میں لکھا ہوا ہے اس کا بھی لفظوں میں یا جیسے بھی چاہیں اس پہ آپ کچھ اضافہ کرنا چاہیں اضافہ بھی کر سکتے ہیں چونکہ آپ نے زیادہ چیزیں پڑھی ہوئی ہیں اور شارٹ کرنا چاہیں تو آپ شارٹ بھی کر سکتے ہیں آپ کی اپنی مرضی ہے فوٹو سنتھسس کے لحاظ سے بہرحال یاد رکھیے کہ پلانٹ کی لائف فوٹو سنتھسس کے رفرنس سے جی اس میں ایک پوائنٹ ہے جو بھی ہم نے کل دیکھا تھا کل میں نے زمین کے خطوں کا ذکر کیا تھا اس میں آرٹک اور پولر آرٹک جو کہ پولر ریجن بھی ہے اور انٹارکٹک ریجن کیا وہاں پہ فوٹو سنتھسس ہوگی اگر وہاں پودے موجود ہیں اگر سوچیے نہیں ہو سکتی کیا وہاں پودے موجود ہیں اگلا سوال جی آپ کا جواب درست ہے کیا وہاں پہ پودے نہیں وہاں پہ پلانٹس بھی نہیں ہیں صرف الجی رہ سکتے ہیں بلو الجی رہ سکتے ہیں وہاں پہ اور وہ بھی جسٹ خانہ پوری ہوئی ہے کہ بہت کم کم ہی کچھ کرتے ہیں پروڈکشن کے ریفرنس سے وہ علاقہ تقریباً زیرو میں آ جاتا ہے اگر ہم بالکل پول سے قریب ہوں پول سے کچھ فاصلے پہ ہوں جہاں پہ آرٹک ریجن ختم ہونے والا ہوتا ہے تو وہاں پہ ٹینڈرا کی کنڈیشن ہوتی ہے ٹینڈرا کیا چیز ہے اس سے آپ پہلے سے واقف ہیں پہلے میں نے
पहले कह दिया था, ये टॉपिक कोर्सेस एक्चुअली हम बहुत पहले बहुत डिटेल के साथ डिस्कस कर चुके हैं। ये तो चिंता जो हमारा एक अदर फैक्टर बहुत इम्पोर्टेंट फैक्टर लाइट और टेम्परेचर के रेफरेंस से फोटोसिंथेसिस हमारा एक हेडिंग कवर है। सेकंड हेडिंग की तरफ आते हैं। सेकंड हेडिंग है जो फोटो पीरियडिसिटी, ये इसके साथ ले लेता हूँ इसको। और ये भी ऐसा ही है चूंकि हम फोटो पीरियडिसिटी को भी पढ़ चुके हुए, हमने फोटो पीरियडिसिटी को भी बहुत डिटेल से स्टडी कर लिया होगा, आरडी स्टडी कर लिया। अब शॉर्ट डे प्लांट, लॉन्ग डे प्लांट, एसडीपीज और ऐसे ही एलडीपीज, डे लिटल प्लांट्स, ये सब चीजें ऐसी हैं जिनसे आप बहुत अच्छे तरीके से वाकिफ हैं, इसलिए मैं इनको भी एक्सप्लेन नहीं कर रहा। फोटो पीरियडिज्म ऑलरेडी एक्सप्लेन। अब जाहिर है कि जहाँ पे आप समझते हैं कि अगर लाइट कम है, ये जनरल टॉपिक है, डिटेल्स में नहीं जा रहा, डिटेल पढ़ चुके हैं। तो आम रूटीन में जैसे हम समझते हैं या कहते हैं, दिन छोटा है तो कुछ और तरह के पौधे, दिन बड़ा है तो कुछ और तरह के पौधे, और उसका नाइट से क्या ताल्लुक है, ऑलरेडी डिस्कस हो चुका है। पहले हमारे दो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स ऑलरेडी एक्सप्लेन हो चुके हुए हैं। यहाँ पे सब पैनल को मेंशन कर दिया है, एक्सप्लेनेशन में नहीं पढ़ चुके हैं, एक्सप्लेन नहीं किया। हमारा तीसरा हेडिंग है जो ट्रांसपाइरेशन, और बाई चांस ये भी एक ऐसी चीज़ है जो हम मैट्रिक्स में पढ़ के आ रहे हैं। ट्रांसपाइरेशन बहुत ही आसान टॉपिक है, इसमें कोई मुश्किल चीज़ नहीं है, इसमें भी लाइट और हीट दोनों, लाइट और टेम्परेचर दोनों अफेक्ट कर रहे हैं। रोशनी होगी तो साथ हीट भी होगी, हीट होगी तो ट्रांसपाइरेशन ज़्यादा हो जाएगी, ट्रांसपाइरेशन जब ज़्यादा होती है तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा तो बहुत ज़्यादा पौधों को अपने स्टोमेटा को क्लोज करना पड़ता है पत्तों के ऊपर। जी आपने छोटे छोटे टॉपिक्स बहुत से पढ़े हुए हैं प्रैक्टिस के हवाले से, मैं सिर्फ चंद पॉइंट्स का जिक्र करूँगा जिनसे आपको वाकफ होना चाहिए। लफ्ज़ है जी, मैं लिख रहा हूँ और यू शुड बी एबल, मैंने क्या लिखा है, जीरो मॉर्फिक, जीरो फाइव, ओ व्हाट इज जीरो मॉर्फिक, इसके आगे एक लफ्ज़ मैंने और लिखना है, बताइए मैं क्या लिखूँ, ये सब कुछ उसके अंदर आ जाए। आपके जहन में जीरो फिटिंग था, मैंने जीरो बार फिट लिखा है, इसके साथ मुझे एक लफ्ज और लिखना पड़ेगा, बताइए मैं क्या लिखूं। दिस इज जस्ट सेल लीव्स जी, और कोई जी मजीद कोई जवाब, चलिए जी इसके साथ लफ्ज आएगा जीरो मार्केट प्लांट्स, नो अडॉप्टेशंस, जीरो बार फिट अडॉप्टेशंस, क्योंकि जो जीरो फाइट है फिर तो मुझे, मैं जीरो फाइट लिखता, अगर मैंने लिखना होता तो मैं खाली जीरो फाइट लिख सकता था। जीरो फाइट प्लांट्स में जो अडॉप्टेशन होती हैं वो जीरो मार्फिक अडॉप्टेशन कहलाती हैं। वो कौन कौन सी हैं, थिक क्यूटिकल, थिक क्यूटिकल, क्यूटिकल के लिए बहुत, क्यूटिकल के लिए बहुत मोटी होती है, स्मॉल लीव्स, पत्ते छोटे होते हैं, तो संकन स्टोमेटा, संकन स्टोमेटा, इस नाम से आवाज़ हूँ पहले से, इस नाम से आप चूंकि पहले से वाकिफ हैं इसलिए ये आपने पढ़ा हुआ है, स्पेशल वन इम्पोर्टेंस स्पेशल वन में आया हुआ, मैं एक्सप्लेन नहीं कर रहा इसको। तीन हो गए जी, पिट्स के अंदर स्टोमेटा का मौजूद होना, पिट्स और उन पिट्स के अंदर हेयर्स का मौजूद होना, ये सब के सब आपने ऑलरेडी पढ़े हुए हैं, मैं इनको एक्सप्लेन नहीं करूँगा, सिर्फ मेंशन करूँगा। एक और लफ्ज़ आपने पढ़ा हुआ है, क्रैंस टाइप एनाटॉमी, किसी को याद रहा लफ्ज़, क्रैंस टाइप एनाटॉमी, जी सर पढ़ा। ऐसे ही आप सकुलेंट्स के नाम से भी वाकिफ हैं, सकुलेंट्स, और ऐसे ही आप एक लफ्ज़ है जी, क्रासुलेशन एसिड मेटाबॉलिज्म, कैम, सी ए एम, कैम प्लांट्स, मैंने बहुत से लफ्ज़ आपके सामने लिख दिए हैं, तकरीबन सारे के सारे एक्सप्लेन हो चुके हैं फिजियोलॉजी के अंदर, क्योंकि फिजियोलॉजी आपने बहुत सारी पहले से पढ़ ली हुई है, इसलिए अब मैं सिर्फ हिंट्स दे रहा हूँ, बताया जा रहा हूँ, याददानी दिल कर रहा हूँ कि ये सब चीज़ें आपने पहले से पढ़ी हुई हैं। ट्रांसपोर्टेशन को रोकने के लिए, कम करने के लिए, फोटोसिंथेसिस को कामयाब बनाने के लिए,
इन पौधों में जीरो फर्स्ट प्लांट ने क्या कुछ किया हुआ है, और ये टॉपिक एक बार आगे फिर आना है इसके ऑर्डर में, और ये सब चीजें हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। खैर ये था जी इसके हवाले से ट्रांसपर्शन के हवाले से तकरीबन सब चीजें कम्प्लीट हो गई, इस पर हमने और कुछ जरूरत नहीं है। हम अपने अगले हेडिंग की तरफ चलते हैं। छोटे छोटे हेडिंग तो बहुत से बन सकते हैं लेकिन उनका कोई खास फायदा नहीं है। मेन हेडिंग सारे के सारे एक्चुअली हमने पहले से पढ़े हुए हैं जी। एक छोटा सा टॉपिक है और वो टॉपिक है जर्मिनेशन ऑफ सीड। जर्मिनेशन ऑफ सीड, इफ यू रिमेम्बर वहाँ पे जिक्र हुआ था कि कुछ पौधों में जर्मिनेशन के लिए स्पेसिफिक लाइट या टेम्परेचर की जरूरत होती है। ध्यान में आ गया कि नहीं? जहाँ पे हार्मोन्स वगैरह का जिक्र था वहीं पे, और डॉर्मेंसी एंड मेथड्स टू ब्रेक डॉर्मेंसी के टॉपिक में स्पेसिफिक लाइट रिक्वायरमेंट, स्पेसिफिक टेम्परेचर रिक्वायरमेंट का जिक्र हो चुका होगा। बहुत सी चीज़ों के बीजों को और स्पोर्ट्स को ग्रो होने के लिए स्पेसिफिक लाइट या टेम्परेचर, जर्मिनेशन एक सेपरेट फुल टॉपिक है जिसको डिस्कस किया जा चुका है कुछ कुछ हद तक, बहुत डिटेल में तो नहीं लेकिन मैं यहाँ पढ़ा हुआ हूँ। एक लफ्ज़ में लिख रहा हूँ, देखें जी कोई आप यहाँ तक पहुँचता है कि नहीं पहुँचता। व्हाट इज प्रोटो क्लोरोफिल, इससे वाकई में नहीं प्रोटो क्लोरोफिल क्या होता है और इसमें आगे क्या होता है, इससे क्या बनता है, कैसे बनता है? चलो मैं आगे लिख रहा हूँ जी। ग्रीनिंग GREENING प्रोटोक्लोरोफिल ग्रीन कलर का नहीं होता, जब इस पर लाइट गिरती है तो इस पर ग्रीनिंग का अमल होता है और ये सब्ज हो जाता है, यानी एक्चुअल क्लोरोफिल बन जाता है। मैंने इशारा कर दिया है, ये लफ्ज आपने पढ़ा हुआ पहले के लिए याद होना चाहिए था आपको, आपको याद नहीं है। ये पूरा हो गया जो टॉपिक जर्मिनेशन का जिक्र हो गया, क्लोरोफिल फॉर्मेशन का जिक्र हो गया। आजकल बहुत समय जी मैंगो आम खाएं और गुठली को ज़मीन में बो दें, जब इसको उगाएंगे तो चंद दिन बाद उसमें से मैंगो निकल आएगा। जब मैंगो निकलेगा तो उसके पत्ते जामुनी कलर के होंगे, किसी ने जामुनी कलर के पत्ते देखे हों जब मैंगो उगता है, जामुनी कलर पे पर्पल हो जाएगा फिर वो आहिस्ता आहिस्ता येलोश ग्रीन होना शुरू हो जाएगा। किसी को मौका मिला हो उगते हुए मैंगो को देखने, जी सर उसमें यही कुछ हो रहा था। पहले जब वो निकलेगा पता तो उसके अंदर लफ्ज जो मैंने इस्तेमाल किया है क्लोरोफिल का जो प्रीकर्सर मौजूद है वो प्रीकर्सर आखिरकार जो है कन्वर्ट हो जाएगा क्लोरोफिल में, और जब वो प्रोसेस होता है उसको ग्रीनिंग कहते हैं। पर ये था जी अबाउट कि किस तरीके से लाइट और टेम्परेचर मुतासर कर रहे होते हैं प्लांट्स को, प्लांट्स की ग्रोथ को। अगर ये जनरल हाइजीन लफ्ज, अगर शदीद गर्मी हो धूप हो तो वहाँ पे क्या इफेक्ट होगा अगर आप अपने पौधे ग्रो करने की कोशिश करें? ये टॉपिक वैसे मुकम्मल हो गया हमारा, टॉपिक हमारा मुकम्मल है। मैंने जस्ट मुंह का जायका चेंज करने के लिए आपसे सवाल पूछा। बहुत आसान सवाल पूछा है कि चले आजकल के मौसम में आप अगर बाहर धूप में खड़े होंगे तो फिर क्या होगा, आप क्या चाहेंगे, क्या करें? डिहाइड्रेशन हो जाएगी जी, पानी की कमी है, ट्रांसपिरेशन ज्यादा हो रही होगी, पानी कम हो जाएगा, यानी पौधों के लिए आम पौधों के लिए शदीद खतरा होगा इस धूप में इस गर्मी में। पर यह है जी ऑल अबाउट, इसके साथ ही हमारा आज का ये वाला क्वेश्चन तो कम्प्लीट हो गया है, और ये सारे का सारा था जो रेफरेंस टू लाइट एंड टेम्परेचर, लाइट ज़्यादा टेम्परेचर कम लेकिन बैलेंस वाली।